गाजर हरी मिर्ची का इंस्टेंट अचार बनाने के लिए मैंने गाजर को छील लिया और उसके अंदर से बीज भी निकाल लिया और छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। कच्ची हरी मिर्ची को भी हमें उसी में कट कर लेना होगा, नमक डालना होगा और राई का पाउडर, सिर्फ राई का पाउडर है और उसे अच्छे से सभी चीजों को मिक्स कर लेना होगा। बस एक कढ़ाई लेना होगा और एक प्लेट में मैंने सौंफ, जीरा, कलौंजी और राई लिया है। गरम गरम तेल में हमें डाल देना होगा, हींग डालना होगा, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। जैसे ही ये मिक्स हो जाए हमें ये गरम गरम तेल को इस काचरे वाले मिक्सचर में डाल देना होगा, मिक्स करना होगा। ये गर्मा गर्म काचरे की इंस्टेंट अचार बन करके तैयार है।